इस तरह से खांसी कर करके परेशान हो गए हैं, बहुत सारी दवाइयां ले ली हैं लेकिन कोई आराम नहीं मिल पा रहा है। आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा फार्मूला जिसके लेते ही खांसी की हो जाएगी छुट्टी। जी हाँ, आपने अमरूद के पत्ते ले लेने हैं और उनको तोड़ करके बारीक बारीक पानी के अंदर डाल देना है। थोड़े से लौंग, थोड़ी सी काली मिर्च, दालचीनी और आपने अदरक को कूट करके बारीक बारीक डाल देना है पानी के अंदर। और जब ये पानी आधा रह जाएगा उबाल उबाल करके, फिर इसे छान करके और फिर पी लीजिएगा। आपकी खांसी की हो जाएगी छुट्टी। और दिन के अंदर कभी भी टाइम मिले तो 2 से 3 पत्ते, खाली अमरूद के पत्ते को अगर आपने चबा लिया तो भी आपकी खांसी ठीक हो जाएगी।